हमारे देश में हज़ारों रेडियो जॉकीज़ होंगे, लेकिन आग लगन की जिसमें जलती है, कामयाबी उसी को मिलती है। लोग कहते हैं हम गरीब हैं, क्या करें। किसी दिन आपकी आवाज़ ख़राब हो गई, आप पैसा बहुत कमा सकते हैं, आप नाम बहुत कमा सकते हैं, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता। जो बीच में छूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से हमेशा दूर ही रखना, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। नमस्कार, आप देख रहे हैं संदेश समाचार और मैं आपके साथ अदिति शर्मा। आज हमारे साथ मौजूद हैं रोहित शर्मा, जो कि बीकानेर में रेडियो जॉकी रह चुके हैं और पिछले 22 साल के उन्होंने अपने अनुभव को हमारे साथ साझा किया है। जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने और आपके इस मंच ने, आपके दर्शकों ने मुझे ये मौका दिया है, एक सामान्य से व्यक्ति को ये मंच दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया, अभिनंदन आपका। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आपकी जो पिछले 22 साल की यात्रा रही है, उससे पहले आपका शुरुआती जीवन कैसा रहा है? देखिए दीदी कि हर व्यक्ति के जीवन के पीछे कोई ना कोई कहानी, कोई ना कोई उसका संघर्ष होता है। तो ऐसा ही मेरा जीवन भी रहा है। मेरा जो शुरुआती जो समय रहा है, मैं बहुत लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता था। और यूँ समझिए कि 5th क्लास तक तो हम सभी 10 साल के बच्चे होते हैं। उसके बाद में जैसे ही मैं 6th क्लास में आया, तो पारिवारिक परिस्थितियों की वजह से मुझे काम करना पड़ा। तो 6th क्लास से लेकर के 10th क्लास तक दुकान भी संभालता था, पढ़ाई भी करता था अपनी। और जो भी था, मेरा बचपन बस दुकान और पढ़ाई के बीच का ही था। तो ये तो 10th क्लास तक का था। उसके बाद में जब मैंने 10वीं पास कर ली, तो मेरे पिताजी ने एक दिन मुझे कहा कि भाई तुम्हारी पढ़ाई का खर्च अब नहीं उठाया जा सकता, परिवार बड़ा है, क्योंकि हमारी जॉइंट फैमिली थी और हम 6 भाई बहन थे। तो उन्होंने कहा कि पारिवारिक परिस्थितियों की वजह से तुम्हें अब काम करना पड़ेगा, पढ़ाई छोड़नी पड़ेगी। पर मैं ना पढ़ना चाहता था, आगे बढ़ना चाहता था। हालांकि मैं होशियार नहीं था पढ़ने में, कभी एक एवरेज स्टूडेंट रहा हूँ, पर पढ़ने की ज़ील थी। तो मैंने कहा कि मुझे तो पढ़ाई करनी है। तो पिताजी ने कहा कि फिर अपनी पढ़ाई का खर्चा खुद निकालो, काम करो। तो तब से जीवन में एक मोमेंट अलग ही आया कि मैंने पढ़ाई करनी थी। तो मैंने वो अपनी स्कूल, जो बड़ी अच्छी स्कूल हुआ करती थी, वो स्कूल छोड़ करके मैं एक सरकारी स्कूल में मैंने एडमिशन लिया, जिसका टाइम 12 बजे से था। तो सुबह के टाइम पर मैंने न्यूज़पेपर बांटना शुरू किया था। तो 15-16 साल की उम्र में, जिस समय बच्चे अक्सर खेलते कूदते हैं, अपना बचपन एंजॉय करते हैं, तो ये सब एक सपना सा रहा। और मैं उस समय मैंने सुबह 2:30 बजे, एक हॉकर जो होता है वो 2:30 पौने 3 बजे उठ करके वो न्यूज़पेपर बांटने के लिए पहुंच जाता है प्रेस, जहां से उसको पेपर लेने होते हैं, और पूरे शहर में भर में बांट करके वो वापस अपने घर तक आता है। तो मेरा भी यही था कि 2:30 पौने 3 बजे, 3 बजे तक हम अखबार बांटना शुरू करते थे, और लगभग 7:30 8 बजे तक, 8:30 बजे तक सारे कंप्लीट करके अखबार बांट करके आता था। तो उसके बाद में 1-1.5 घंटा रेस्ट करके फिर अपना तैयार व्यार होकर के स्कूल का कुछ काम करके फिर 12 बजे की स्कूल अटेंड किया करता था। और पहले पीरियड में अक्सर मैं अटेंडेंस दे करके, उसके बाद में भी कई बार ऐसा हुआ है जब मैंने स्कूल अटेंड नहीं की और मैं कोई ना कोई छोटा मोटा काम करने के लिए चला जाता था। कई बार आपने देखा होगा कि किसी प्रचार प्रसार के लिए पैम्फलेट्स बांटने होते हैं घरों में, तो वो 4-5 घंटे के लिए मैं बांटने चला जाता था। या कहीं एक दिन के लिए कोई काम करना है, कहीं किसी का कुछ काम करना है, कहीं 2-3 महीने के लिए नौकरी भी कर ली मैंने 5-6 घंटे की। ऐसे करके 11th और 12th मैंने ऐसे ही अपना पूरा किया। और जब 6 बजे स्कूल का टाइम ऑफ होता था तो मैं घर पहुंच जाता था। तो ऐसा ही था। उसके बाद में ग्रेजुएशन भी की, और साथ में अखबार बांटने का सिलसिला मेरा करीब 7-8 साल तक चलता रहा। 11th से लेकर के लगभग पीजी तक, यूँ समझिए कि मैंने न्यूज़पेपर बांटे, साथ में पढ़ाई की, और फिर ट्यूशन वगैरह पढ़ाना, ग्रेजुएशन होने के बाद में ट्यूशन पढ़ाना और कोचिंग वगैरह में पढ़ाना, ये शुरू किया। और जब लगा कि हाँ थोड़ा बहुत समझ में आने लगा है पढ़ना पढ़ाना, तो मैंने न्यूज़पेपर का काम छोड़ा और मैं स्कूल में पढ़ाने लग गया था। जी, आपसे मैं ये जानना चाहूँगी, जिस तरह से आपने अभी बताया कि आपका जो जीवन है शुरुआती दौर में बहुत संघर्षपूर्ण रहा है, तो आपके मन में कैसे आया ये ख्याल कि एक रेडियो जॉकी में आपको अपना करियर बनाना है या आपको रेडियो जॉकी बनना है? जी, मैं जब ग्रेजुएशन जस्ट कंप्लीट की ही थी, तो उन दिनों में यहाँ बीकानेर आकाशवाणी में ऑडिशन चल रहे थे युवाणी कंपेयर के लिए। तो मेरे 2-3 दोस्त जो मुझसे सीनियर थे, वो ऑडिशन देने के लिए गए थे, और हम ऐसे ही चर्चा कर रहे थे। तो उन्होंने मुझे भी कहा
कि तू भी ऑडिशन दे कर के आ, तेरी आवाज़ अच्छी है। तो हमने ऑडिशन दिया और ऑडिशन देने के बाद में सिलेक्शन हो गया। वो तो आवाज़ के बल पर होना था, वो तो हुआ ही, लेकिन साथ में जब ऑडिशन देते हैं तो आपको कई सारी चीज़ें देखनी होती है कि आपका उच्चारण भी हो, आपको लिखना भी आता हो, आपको बोलना भी आता हो। तो जब मैं न्यूज़पेपर बांटा करता था तो मैं प्रेस जाता था तो कई सारे रिपोर्टर्स को, राइटर्स को, इनको देखता था तो वो लिखते थे, तो मेरे भी मन में आ गया कि कुछ लिखूं मैं। तो जब मैंने अखबार बांटना शुरू किया था उन्हीं दिनों में मैं थोड़ा थोड़ा 2-2 लाइन, 4-4 लाइन न्यूज़ की या 2 लाइन की कविताएं, कुछ ऐसे थोड़ा बहुत लिखना शुरू कर दिया था। तो ये मेरा अनुभव मेरे आकाशवाणी के ऑडिशन में काम आया। तो आवाज़ के साथ साथ जो भी समझ थी चीज़ों की वो दी, और 5 साल तक मैंने AIR में काम किया। 2 साल जो शुरुआती थे वो बहुत सामान्य तरीके से मैंने काम किया, लेकिन उसके बाद में मैं चाहता था कि इतने सारे कंपेयर्स में से मेरा शो ऐसा हो जो हिट हो, लोगों को सुनने में मज़ा आए, अच्छा लगे। तो जहाँ मेरे कुछ ऐसे साथी थे जो 2-3 घंटे के लिए तैयारी करते थे 1 घंटे के शो की, मैं वहीं पर 10-12 घंटे की तैयारी करता था। 2-2, 3-3 दिन तक मैं जाता था। सब लोग देखते थे मेरे स्ट्रगल को, मेरी मेहनत को, मेरे प्रयासों को कि मैं कितनी तैयारी करता हूँ एक शो के लिए। और उसका रिज़ल्ट मुझे मिला जब मतलब बहुत सारे लोगों को पसंद आने लग गया मेरा शो। और उस समय अंतर्देशीय और पोस्ट कार्ड का ज़माना हुआ करता था, तो लोग जब लेटर्स लिखते थे कि रोहित जी का हमें प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, तो बड़ा सुकून मिलता था। और इसी दौरान 5 साल काम करने के साथ ही बीकानेर में मनोरंजन की दुनिया में एक बहुत बड़ा चेंज आया, एक नई शुरुआत हुई कि बीकानेर में 92.7 बिग FM लॉन्च हुआ और उसके ऑडिशन मैंने दिए, तो लगभग 600 लोगों में मेरा सिलेक्शन हो गया। और वो दिन था 15 दिसंबर 2006। तब से मैं अगले 16.5 या 17 साल तक मैंने बिग FM के साथ में काम किया। और ये जो 17 साल थे मतलब मेरी ज़िंदगी को बदलने वाले और सकारात्मक रूप से बदलने वाले साल थे। तो बहुत, मैं तो उस पल को और इन 17 सालों को बीकानेर के लोगों ने जो प्यार दिया उसको मैं बहुत नमन करता हूँ। आपका कोई ऐसा ऑन एयर शो जिसमें आपके कोई खट्टे मीठे कुछ अनुभव रहे हो, या शो बहुत हिट गया हो, या आपने कुछ ऐसे एक्सपेक्ट किया हो उसके बिल्कुल विपरीत गया हो? जी, ऐसा तो बहुत बार हुआ है क्योंकि डेली शो किया करता था। मुझे याद है 5 फरवरी 2007 जब मेरा पहला शो बीकानेर में ऑन एयर पहला शो हुआ था, और पहले FM चैनल की पहली शो की पहली आवाज़ बनने का मुझे सौभाग्य मिला सुबह के 7 बजे। शो का नाम था बिग चाय। तो वो समसामयिक मुद्दों को लेकर के भी शो था। उसमें लोगों को जागरूक करने के लिए भी हम अपना कंटेंट डिज़ाइन किया करते थे, एंटरटेन करने के लिए भी कंटेंट डिज़ाइन किया करते थे। 7 बजे से लेकर के 12 बजे तक ये शो हुआ करता था। और मैनी टाइम्स ऐसा होता था कि किसी दिन शो अच्छा गया है, किसी दिन शो ख़राब भी जाता था। कई बार मेहनत भी करते थे पर मज़ा नहीं आता था, एग्जीक्यूट नहीं कर पाते थे। और कई बार ऐसा होता था कि मतलब ऐसा लगता था कि हाँ, जब बहुत सारे लोगों के कॉल्स और मैसेजेस आते थे तो बड़ा मज़ा आता था। तो बहुत सारे ऐसे शोज़ रहे हैं जो हिट गए हैं। इसके अलावा भी मैंने अलग अलग टाइम बैंड पर भी शोज़ किए हैं। आफ्टरनून बैंड का भी शो किया है, नाइट बैंड का भी किया है। संडे को एक शो किया करता था, बड़ा इंटरेस्टिंग था वो शो, मान भी जाओ ना प्लीज़। तो वैसे तो वो मेरे कलीग थे, वो किया करते थे, लेकिन कभी कभी वो शो नहीं करते थे तो मैं किया करता था। और उनके छोड़ने के बाद में भी कई टाइम तक मैंने वो शो किया था। तो उसमें ये होता था कि लोग अपनों से जो रूठ जाते थे उन रूठों को मनाने का काम होता था। तो वो बड़ा इंटरेस्टिंग शो हुआ करता था। तो लोगों के जो टूटे हुए रिश्ते थे, बिखरे हुए रिश्ते थे, किसी को प्रायश्चित करना होता या किसी को किसी से माफ़ी मांगनी होती, अपनी बात कहनी होती, तो उसका ज़रिया मैं बनता था, मेरा शो बनता था। तो लोगों को मिलते हुए, जोड़ते हुए भी देखा है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग शो हुआ करता था। दूसरी चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जैसे एक रेडियो जॉकी होता है उसकी क्या लाइफ स्टाइल रहता है, और सेकंड, क्या आप अपने वॉइस पे कैसे वर्क करते हैं, क्या उस वॉइस में बात होनी चाहिए? जी, ये तो देखिए कि वॉइस की जहाँ तक बात है, हर एक की आवाज़ की एक अपनी एक इम्पोर्टेंस होती है। लोगों को लगता है मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है। मुझे भी पहली बार यही लगा जब मेरे दोस्तों ने मुझे कहा था कि तुम्हारी आवाज़ अच्छी है, तो मुझे लगा कि मेरी आवाज़ तो मुझे कोई ऐसी लगती नहीं है। ये एक धारणा है, हर व्यक्ति को यही लगता है कि मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है, पर हर एक आवाज़ की अपनी एक महत्ता होती है, हर एक आवाज़ की अपनी एक डिमांड होती है। ठीक है, तो आवाज़ की तो बात यह है कि ईश्वर ने दी है, अगर आप उसको
करत करत अभ्यास पर डिपेंड करता है कि अगर आप उसको थोड़ा सा काम में लेते रहें, अलग अलग तरीके से लेते रहें, तो आपको ज़रूर कुछ डिफरेंट आपकी आवाज़ बन जाती है। रही बात लाइफस्टाइल की बात, तो बहुत खूबसूरत लाइफस्टाइल है, लोगों का प्यार बहुत मिलता है, लोग आपकी बात को रिस्पेक्ट देते हैं, लोग आपकी बात को तवज्जो देते हैं। आपने ऑन एयर जो बोला है, एक रेडियो जॉकी जो ऑन एयर बोलता है, उस बात की ऑथेंटिक माना जाता है उस बात को। और अगर आपकी बात, आपकी आवाज़, आपका शो, आपका कंटेंट लोगों की ज़िंदगी को बदलने में अगर कुछ अपना रोल अदा कर रहा है, तो नो डाउट आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और लोग आपको खुल करके प्यार करते हैं। मतलब आप समझिए कि मैं लगभग यूँ समझिए कि 1000 के करीब मैं कार्यक्रमों में एज ए गेस्ट या सेलिब्रिटी गेस्ट के रूप में रहा हूँ। मतलब इतना प्यार रहा है 17 सालों के दौरान। तो प्यार भी बहुत मिलता है, लोग आपको शिकायत भी करते हैं, आपको सुझाव भी देते हैं, आपकी आलोचना भी करते हैं, आपकी तारीफ़ भी करते हैं। तो सारी चीज़ें हैं, पर मज़ेदार काम है। जब आप रेडियो जॉकी में अपना सफ़र शुरू कर रहे थे, तो उस टाइम आपके जो घर वालों की क्या प्रतिक्रिया रही थी? घर वाले खुश थे? बिल्कुल। ये बात आपने कही है तो मुझे एक किस्सा याद आ रहा है अभी। जब सिलेक्शन हुआ था, तो मतलब यूँ था कि एक सपने के पूरे होने जैसा, क्योंकि जीवन में कभी ये सोचा नहीं था कि कभी नेम और फेम मिलेगा, लोगों का इतना प्यार मिलेगा, क्योंकि उससे पहले का जीवन वैसा ही कुछ था। और जब मुझे ये सूचना मिली, मेरे पास में कॉल आया कि आपका सिलेक्शन हो गया, मुझे बिलीव नहीं हुआ। कंपनी से जिस व्यक्ति ने मुझे कॉल किया था, तो मैं उससे कमिटमेंट ले रहा था कि आप झूठ नहीं बोल रहे हैं, आप सच बोल रहे हैं। देखिए, आपको अपने मतलब इतना एक्साइटेड था। मैंने उनको ये कहा, उस ऑफिसर को, कि आप अपने मतलब पेरेंट्स की कसम खा करके बोलिए कि मेरा सिलेक्शन हुआ। अरे भाई, तुम्हारा सिलेक्शन हुआ है, बिल्कुल निश्चित रूप से हुआ है। तो मैं इतना खुश था कि मुझे अपनी खुशी बांटने के लिए मेरे पास में उस वक्त तक कोई भी नहीं था। मैं ऐसी जगह में था जहाँ पर मेरे पास में कॉल आया था, ठीक है। तो खुशी बांटने का भी अवसर नहीं था। लेकिन धीरे धीरे जब पता चला पब्लिक को, और घर वालों को जैसे बताया, और घर वालों को लोग कहते थे कि आपका जो बेटा है वो बड़ा नाम कमा रहा है, रेडियो पर हम उनको सुनते हैं। तो मेरी मम्मी ने एक दिन, सीधी सादी मम्मी है, तो मम्मी ने एक दिन कहा कि तू बहुत बड़ा आदमी बन गया है क्या? मैंने कहा नहीं मम्मी, ऐसे तो बात नहीं है, पर हाँ नाम तो हो गया है कि हाँ मेरे को लोग कहते हैं, मंदिर जाती हूँ तो और भी महिलाएं बोलती है। तो मैंने कहा हाँ, यूँ ही समझ लीजिए कि सब लोग जानते हैं आपके बेटे को अब। तो मम्मी ने मुझे कहा कि बेटा, अच्छी बात है कि तेरा नाम हो रहा है और अच्छा काम कर रहा है, पर एक बात हमेशा ध्यान रखना कि अपनी ज़मीन कभी मत छोड़ना, अपनी धरा कभी मत छोड़ना। मतलब अपने पुराने दिनों को कभी मत भूलना, क्योंकि वो याद रहेंगे तो इन दिनों की वैल्यू तुम्हें समझ में आती रहेगी। तो ये बड़ी उस समय मम्मी ने बात बोली थी, मुझे आज भी याद है। और मैं ये सबके साथ में शेयर करना चाहूँगा कि ज़िंदगी में कभी भी किसी भी मुकाम पर आप पहुँचें, लेकिन अपने पुराने और अपने तकलीफ़ के दिनों को भी कभी भूलना नहीं चाहिए, क्योंकि वो आपको इन दिनों की वैल्यू दिखाते हैं। और हमेशा आप अपनी ज़मीन पर चलते रहें। आपकी, जैसे कि आप सेलिब्रिटी आरजे रहे हैं, तो आपकी फ़ैन फॉलोइंग भी काफ़ी रही होगी। तो उसमें आपके कोई ऐसे ही फ़ैन जिसने आपसे कुछ अनोखी बात कही हो या अनोखी डिमांड की हो? क्योंकि फ़ैन से हो तो कुछ भी कह सकते हैं। बिल्कुल। दीदी, मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि पता नहीं मेरे जीवन में मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था, लेकिन वो सब मिला जो एक इंसान अपने बारे में सोचता है या सपने देखता है। नाम, प्रतिष्ठा, पैसा, सब कुछ, और लोगों का प्यार, बीकानेर के लोगों का, हज़ारों लाखों लोगों का प्यार, और इतने सारे कॉल्स हम रोज़ाना, मतलब मैं 7 से 12 बजे तक अपने शो के साथ साथ मैं कम से कम 70, 80, 90, 100 तक लोगों को इनके कॉल्स आते थे, तो मैं अटेंड करता था, बात करी है। आज तक मैंने कभी ऐसा नहीं है कि किसी भी फ़ैन को किसी भी स्थिति में मैंने कहीं कोई गलत शब्द बोल दिए हों, या उनको मैंने कोई वैसा नीचा दिखाने की कोशिश की हो कि भाई मैं तो हूँ, आप मुझे क्यों कहें। क्योंकि मुझे पता था कि इनकी वजह से ही मैं हूँ। और 2-3 बार ऐसा हुआ जब मैं हो सकता है कि किसी भी फ्लो में या किस परिस्थिति की वजह से मैंने किसी को कुछ बोल दिया है, तो मैंने बाद में कॉल करके उनसे माफ़ी भी मांगी कि उस समय मैं मेंटली उस समय थोड़ा सा डिस्टर्ब रहा हूँगा, तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो
ये है कि मतलब बहुत सारे लोग, बहुत सारे इतने दीवानगी भी देखी है, वो समय भी देखा है जब आपके लिए लोग दीवाने होते हैं, जब आपके लिए पागल होते हैं। बहुत प्यार, मतलब मैं कभी बयां ही नहीं कर पाऊंगा इस प्यार को। हमारे दर्शक में से कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो कि हाँ अपना करियर आरजे के रूप में बनाना चाहते होंगे, तो उनके लिए क्या एडवाइस देना चाहेंगे आप? देखिए, आरजे बनने का मतलब है कि आपका सबसे पहले एक सरल इंसान होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सरल हैं और आप सोशल हैं तो आप आरजे बन सकते हैं। क्योंकि आरजे बनने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, क्रिएटिविटी की ज़रूरत होती है, आपके कम्युनिकेशन स्किल की ज़रूरत होती है, आपका चीज़ों को लेकर के अपडेट होना ज़रूरी होता है, वो सारी चीज़ें तो है ही। आपकी आवाज़ भी है, आपका कंटेंट भी है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन सब के बाद भी आपका एक सरल इंसान होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक रेडियो जॉकी लोगों से जुड़ाव रखता है और लोग उसकी बात को फॉलो करते हैं, लोग उससे जुड़ना चाहते हैं, उसकी बात को मानते हैं, तभी आप एक सफल रेडियो जॉकी बन सकते हैं। तो टेक्निकली जिन चीज़ों की ज़रूरत है, क्रिएटिविटी की, कंटेंट की, आपकी आवाज़ की, प्रोनाउंसिएशन की, चीज़ों को लेकर के अपडेट होना, ये तो है ही। इसके अलावा आपका एक सरल और सोशल इंसान होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ मैं जानना चाहूँगी कि आज की युवा पीढ़ी जो कि अपने करियर को लेके बहुत परेशान है, बेरोजगारी बहुत है, तो इस पे आपकी क्या राय है? देखिए दीदी, मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि बेरोज़गारी जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। लोगों को ये लगता है, युवाओं को ये लगता है कि हमारे पास में काम नहीं है। और जिन लोगों का काम है, जिनका व्यापार है, जिनके दुकानें हैं, उनसे जाकर के पूछिए, वो कहेंगे कि हमारे पास में व्यक्ति नहीं है। आदमी की ज़रूरत है, काम करने वाले की ज़रूरत है, ठीक है। काम की कोई कमी नहीं है। आप देखेंगे कि मैं अभी पिछले 2 साल से, जब से मैंने रेडियो जॉकिंग छोड़ी है, उसके बाद में मैं एंटरप्रेन्योर हूँ। मैंने परफेक्ट इवेंट मैनेजमेंट कंपनी नाम से अपनी एक कंपनी रन कर रहा हूँ। एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग प्लानिंग की एक कंपनी रन कर रहा हूँ। तो वो कंपनी ऐसे ही तो नहीं बनी है, उसके लिए इतने लोगों की ज़रूरत होती है। तो काम की कमी नहीं है। मैं अगर अकेला 3-4 तरह के काम कर सकता हूँ, तो आप सोचिए कि काम की तो मतलब आप देखेंगे कि कितने तरह के स्टार्टअप्स अब डे बाय डे सामने आ रहे हैं। जब नए नए युवा अपनी क्रिएटिविटी से, अपनी ज़ील से कुछ न कुछ प्लेटफॉर्म लेकर के आ रहे हैं, तो करने वालों की कमी नहीं है, काम की कहीं पर भी कमी नहीं है। कमी है हमारे युवाओं में स्किल की। उनको आता कुछ नहीं है। कई बार ये देखा जाता है कि उनको आ कुछ नहीं रहा है, पर उनको सैलरी बहुत अच्छी चाहिए, रातों रात चाहिए और कम समय में चाहिए। समय भी वो इतना देना नहीं चाहते। लेकिन जिनके पास में स्किल है, जिनके पास में ज़ील है, आप देखेंगे कि वो छोटे से छोटे काम से भी शुरुआत करते हैं और शुरुआत करते करते वो कहाँ तक पहुँचते हैं। देश के जितने भी बड़े नाम हैं, आप उनकी हिस्ट्री स्टडी कीजिए, आप अंबानी जी की कीजिए, आप ऐसे और भी लोग हैं जिनकी कीजिए, तो आपको पता चलेगा कि ये लोग शुरुआत में क्या कर रहे थे। कहीं ना कहीं एक छोटे से काम से उन्होंने शुरुआत की, पर ज़ील थी, डेडिकेशन के साथ में किया, मेहनत की, स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। आपके विज़न को एक दिशा देनी पड़ती है, तब कहीं जाकर के आप सफल हो पाते हैं। रातों रात या सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, ऐसा नहीं है। तो काम की कहीं कमी नहीं है, करने वाले की कमी है, बस ज़ील की कमी है। तो आप सफलता का मूल मंत्र क्या मानते हैं? आग लगन की जिसमें जलती है, कामयाबी उसी को मिलती है। अगर आप में ज़ील है, अगर आप में डेडिकेशन है, आप कुछ करना चाहते हैं, तो एक कदम बढ़ाइए, दूसरा कदम बढ़ाइए। धीरे धीरे आप चलना सीखेंगे, थोड़ा सा गिरेंगे, उठेंगे, संभलेंगे, और फिर आप एक दिन ऐसा आएगा जब दौड़ने लगेंगे। मेरा ये मानना है कि अपने जीवन के संघर्ष को देखते हुए और उसके बाद में जो सफलताएं मिली, लोकल लेवल से लेकर के नेशनल लेवल तक करीब करीब 500 बार मैं सम्मानित हो चुका हूँ, ठीक है। तो ये ऐसे ही नहीं हुआ है, ठीक है। किसी ने ऐसे ही कोई सम्मान नहीं दिया है। इसके पीछे मुझे हमेशा ये लगता है कि आपके पास में जो है वो बहुत है। लोगों को लगता है कि मेरे पास में ये नहीं है, मेरे पास में वो नहीं है। नहीं, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता मेरे दोस्त, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता। जो बीच में छूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से हमेशा दूर ही रखना, क्योंकि
जीत का कोई विकल्प नहीं होता। भगवान ने जो दिया है वो बहुत है हमारे पास में। अगर 2 हाथ और 2 पैर सही सलामत हैं तो यूँ समझिए कि बहुत सारे हज़ारों लाखों लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास में वो भी नहीं है। गरीब लोग कहते हैं हम गरीब हैं, क्या करें। गरीब होना, आप गरीब पैदा होते हैं तो ये आपकी गलती नहीं है, मान लिया। लेकिन अगर आप गरीब ही पूरे जीवन भर रहते हैं तो ये आपकी निश्चित रूप से गलती है। हाँ, आपसे एक सवाल और जानना चाहूँगी कि क्या रेडियो जॉकी हैं जो भी अपना करियर बनाना चाहते हैं युवा पीढ़ी, तो वो इनकम सोर्स के हिसाब से क्या उन्हें लगता है कि वो स्टेबिलिटी मिल पाएगी? अरे बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, हमारे देश में हज़ारों रेडियो जॉकीज़ होंगे, लेकिन यूँ समझिए कि एक रेडियो जॉकी जो होता है ना, वो कम से कम 8 से, मतलब एफएम इंडस्ट्री में कम से कम 8 से 10 तरह की पोस्ट पर काम कर सकता है। रेडियो जॉकी बोलने के अलावा प्रोडक्शन कर सकता है, वो कॉपी राइटिंग कर सकता है, स्क्रिप्ट राइटिंग कर सकता है, म्यूज़िक का काम कर सकता है, वो प्रोडक्शन का काम कर सकता है, वो प्रोग्रामिंग हेड जो है आरजेस को कैसे गाइड करना होता है, ये सब कर सकता है। तो करियर को देखते हुए किसी दिन आपकी आवाज़ ख़राब हो गई तो आपके पास में 7-8 तरह के ऑप्शन और हैं जिन पे आप उसी इंडस्ट्री में रहते हुए काम कर सकते हैं, और बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं। एक एज के बाद में, या एक कई बार हो जाता है कि मोनोटोनस सा किसी को लगता है कि आरजेइंग बहुत कर ली, कुछ और काम करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे आरजेस हैं, मेरे और भी दोस्त हैं जो कॉपी राइटिंग का भी काम करते हैं और प्रोडक्शन का भी काम करते हैं, दूसरे और भी काम हैं। आप मतलब ओपन शोज़ कर सकते हैं, स्टेज शोज़ कर सकते हैं, वॉइस ओवर भी कर सकते हैं, जैसे इन दिनों मैं कर रहा हूँ। ठीक है, केवल रेडियो किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी ऐड के लिए या विजुअल के लिए आपने अपनी वॉइस देनी होती है केवल, तो वो भी कर सकते हैं। आपके पास में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है, आप पैसा बहुत कमा सकते हैं, आप नाम बहुत कमा सकते हैं, कहीं भी किसी चीज़ की कमी नहीं है। कमी है बस ज़ील की, आपके डेडिकेशन की, आपको सरल इंसान बनने की, आपको ईजी टू गो बनने की, आपको सोशल बनने की। तो ये कुछ चीज़ें हैं, आप ध्यान में रखेंगे, आप इस फील्ड में आइए, आपको करने के लिए बहुत कुछ है। मतलब कहीं पर भी किसी भी तरह का स्टॉप नहीं है, आप हमेशा एक लंबी लकीर की तरह आगे बढ़ते जाएंगे। कहीं आपकी बहुत सी बातों में हमें ये भी पता है कि आप एक थिएटर आर्टिस्ट भी हैं, क्या ये सच है? बिल्कुल, ये जो भी मिला है या जो भी मैं सारी बातें आपके सामने कर रहा हूँ, ये थिएटर की ही देन है। थिएटर मुझे लगता है कि हमारे घरों में हमारे सारे बच्चों को एक बार थिएटर करवाना चाहिए, अगर उनको जीवन जीने का तरीका सिखाना है। तो थिएटर आपको जीवन जीने का तरीका सिखाता है, थिएटर आपको रिश्ते निभाना सिखाता है, थिएटर आपको काम करना सिखाता है, थिएटर आपको अनुशासन सिखाता है, थिएटर आपको आपकी स्किल को और बढ़ाता है। तो ये जो सबसे बड़ी बात है कि ये कॉन्फिडेंस, ये थिएटर से ही है। जो रेडियो जॉकी बना वो थिएटर की ही देन थी, क्योंकि बहुत सारे, मैंने करीब 1000 नुक्कड़ नाटक किए हैं। तो नुक्कड़ नाटक में यही होता है कि पब्लिक के बीच में रोड पर खड़े होकर के लोगों को इकट्ठा करके आप उनसे बात कर रहे होते हैं। तो ये अपने आप में थिएटर की ही देन है। तो थिएटर तो आज के टाइम में, मतलब अगर किसी भी तरह के आजकल के दौर में हम देखते हैं कि मानसिक अवसाद भी बच्चों में भी होता जा रहा है, और बच्चों को उस तरह के संस्कार नहीं मिल पा रहे हैं। तो आजकल जो बच्चों को देख रही हूँ, कहीं ना कहीं वो सिंगल परिवार हैं और हर कोई एकांत में रहना पसंद करता है। साथ ही बच्चों में जो मोबाइल का एडिक्शन है, उस पर आप क्या बोल रहे हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि आज का समय और आज की जो लाइफस्टाइल हो गई है वो एक दुर्भाग्य है हम सभी के जीवन के लिए। और वैसे देखा जाए तो जीवन बहुत सरल है अगर उसको सही तरीके से जिया जाए। तो रिश्ते इतने टूट रहे हैं, लोग एकाकी हो रहे हैं, जबकि एक संयुक्त परिवार के, क्योंकि मैं संयुक्त परिवार में रहा हूँ, तो एक संयुक्त परिवार के बहुत सारे फ़ायदे हैं। लेकिन लोगों के मन में क्या है कि उनको लगता है कि अकेले रहेंगे तो ज़्यादा सुखी रहेंगे। ये बहुत मतलब भ्रम है आपका। आप संयुक्त परिवार में रहते हैं तो आपके बच्चे कई तरह के संस्कार भी सीखते हैं, और आपको भी बहुत सारी चीज़ों में हेल्प मिलती है। अकेला आदमी, आजकल परिवार हम देखते हैं हस्बैंड वाइफ और बच्चे हैं, हस्बैंड काम पर जा रहा है और वाइफ भी काम पर चली जाती है, पीछे से बच्चे स्कूल में हैं या कहीं पर भी बच्चों के साथ में कोई भी कुछ भी बात कर रहा है, बच्चे की कोई भी जिज्ञासा है वो माँ बाप से नहीं पूछ पा रहा है, क्योंकि माँ बाप भी उसके साथ में इतने इजीली नहीं हो पाते हैं। तो कोई और बच्चे की किसी बात को
किसी बात का हल करे या कि कोई और उस बच्चे की समस्या को समझाए, इससे अच्छा है कि आप ज़्यादा अच्छे तरीके से आप अपने बच्चे को हैंडल कर सकते हैं। और बात रही मोबाइल एडिक्शन की, तो बच्चों को पैदा होते ही मोबाइल किसने दिया? वो मतलब जन्म से माँ के पेट से तो मोबाइल लेकर के आया नहीं है। पेरेंट्स ही बच्चों के सामने मोबाइल देखते हैं और उसको मना करते हैं कि मोबाइल नहीं देखना है। जब वो देखता है कि मेरे पापा के हाथ में मोबाइल है, मुझे तो मना कर रहे हैं, वो खुद देख रहे हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो है इस मोबाइल में। तो हम खुद ही हमारे बच्चों को ख़राब कर रहे हैं। तो अगर आपको बच्चों को सही दिशा देनी है तो आपको कम से कम उसके सामने तो वो चीज़ ना करें जिसके लिए आप उसको टोकते हैं, चाहे वो मोबाइल की बात हो या किसी और चीज़ की बात हो। हाँ, मोबाइल देने की एक उम्र होती है, एक समझ होती है। अगर दिया भी है तो क्या देख रहा है और वो उसके काम की क्या चीज़ है, उसमें आप साथ बैठ कर के भले ही उसको दिखाइए, ये ज़्यादा अच्छा है, बेहतर है, बजाय इसके कि आपने उसको मोबाइल दिया है और वो अपनी मर्ज़ी से कुछ भी देख रहा है, तो वो किसी भी दिशा में जा सकता है। हाँ, इन सारी चीज़ों से बचने के लिए आप बच्चे को थिएटर ज़रूर जॉइन करवाएँ। जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल पे आने के लिए और अपने सारे जीवन के अनुभव साझा करने के लिए। थैंक यू सो मच।